नमस्कार। क्या आपको पता है भारतीय संविधान की भाग संख्या 17 और 8वीं अनुसूची में राजभाषाओं का जिक्र किया गया है। प्रारंभ में संविधान में सिर्फ और सिर्फ 14 भाषाओं को मान्यता दी गई थी। वर्तमान में 22 भाषाएं हो गई हैं। तो जो 8 भाषाएं जुड़ी हैं, इनसे संबंधित संशोधनों को हम लोग यहां पर याद करेंगे। पहला आपको याद करना है 21वां संविधान संशोधन, फिर 71वां और फिर 92वां। 21, 71, 92। 21वें संविधान संशोधन 1967 के तहत सिंधी को राजभाषा बनाया गया। 71वें संविधान संशोधन के तहत नमक जोड़ा गया, ना से नेपाली, मां से मणिपुरी, का से कोंकणी। और 92वें संविधान संशोधन 2003 के तहत बोर्ड मास जोड़ा गया, बो से बोडो, डो से डोगरी, मां से मैथिली, सा से संथाली। तो इस प्रकार से हम लोगों ने भाषा संबंधी संविधान संशोधन फट से याद किए। धन्यवाद।